नो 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 नो। भाई साहब जोंटी तो बहुत बढ़िया लाया, कहाँ का बाजार से लाया? अरे भाई साहब पचौर का बाजार से लाया नहीं यार। और 5-5 लीटर दूध तो बिना खड़ के दे रही, और कभी खड़ धरदा नहीं दादा तो 15-15 लीटर दूध दे यार। मारे दीवार दीजिए यार एक ऐसी जोंटी। हाँ चलांगा, मंगलवार का बाजार में चलांगा और तो पचौर से दिहाड़ के लाऊंगा सही। देख तो वो वहाँ हिड़गी यार उन खेत में भगा के लाऊंगा नहीं।